नमस्कार दोस्तों, कुमार इलेक्ट्रॉनिक में फिर आपका स्वागत है। दोस्तों मेरे पास एक चाइना मॉडल का एलईडी टीवी है, जो कि इसमें आप देख सकते हो मैंने ऑडियो वीडियो पहले से लगा रखी है। और हम इसे ऑन करेंगे और चेक करेंगे इसे। तो दोस्तों टीवी हमने स्टैंड बाई से कर लिया रिलीव, अभी रिलीव नहीं हुई है, दोबारा से कोर्स करते हैं। तो दोस्तों ये स्टैंड बाई से रिलीव हो गई है और आप जैसे देख पा रही हो चालू हो गया है ये। और मैंने ऑडियो वीडियो को भी कनेक्ट कर दिया और जैसे आप देख रहे हो वीडियो इसमें आ ही रहा है। तो इसमें दिक्कत क्या है, जैसे आप देख सकते हो इसमें एम्पलीफायर सिस्टम इसका बिल्कुल ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसमें फिर भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो जैसे कि मैंने इसमें पहले से आइडेंटिफाई कर लिया है, यहाँ जो लगे दो कैपेसिटर हैं जो कि ये पहले से ओपन हो चुके हैं। ये 1 तरह के कैपेसिटर हैं, तो ये ओपन हो गए हैं। तो ये दो कैपेसिटर हैं, जो एक इनपुट और एक आउटपुट के लिए होता है दोस्तों। तो ये दोनों ख़राब होने की कंडीशन में है, आवाज़ हमें नहीं मिल रही है। तो अभी हम इसमें क्या करेंगे, इन दोनों कैपेसिटरों को, ये जो आप देख रहे हैं ये दोनों इसके फर्स्ट साइड के जो इसके पॉइंट हैं इनको आपस में सोल्ड कर देंगे। तो हमारी जो आवाज़ है वो हमारी आ जाएगी इसमें। तो हम इसको एक बार से इसको जैसे कि मैंने दिखाया आपको टच करके, तो ये प्रीवियस साउंड इसमें आने लगा था। तो मैं 5 मिनट इसमें सोल्डिंग कर देंगे, आवाज़ आ जाएगी। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो आवाज़ आ रही है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।